मंगल भवन अमंगल हारी। प्रिय भक्तों, प्रेम से बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। आज का प्रसंग वही श्री रामचंद्र जी और परशुराम का संवाद ही चल रहा है, उसी को आप सब लोग मन लगा करके सुने। मंगल भवन मंगल हारे, द्रवौ सु दशरथ अजिर बिहारी। बांधु कहाय कटु संतत तोरे, तू छल विनय करसि कर जोरे। कर पर तो समोर संग्रामा, नाहित छाड़ कहाऊ बरामा। तेरा ये भाई तेरी ही सम्मत से कटु वचन बोलता है और तू छल से हाथ जोड़कर विनय करता है। या तो युद्ध में मेरा संतोष कर, नहीं तो राम कहलाना छोड़ दे। चलो तजी करहीं समर शिव द्रोही, बंधु सहित नत मारऊं तो ही। भृगुपति बकहीं कुठार उठाए, मन मुस्काहि राम सिर नाये। अरे शिवद्रोही, छल त्याग कर मुझसे युद्ध कर, नहीं तो भाई से ही तुझे मार डालूंगा। इस प्रकार परशुराम जी कुठार उठाए बक रहे हैं और श्री रामचंद्र सिर झुकाए मन ही मन मुस्करा रहे हैं। पुनः लखन कर हम पर रोसो, कतहु सुधाई ते बड़ दोसु। टेढ़ जानि सब बांधे काहो, बक्र चंद्र महि ग्रसै न राहु। श्री रामचंद्र जी मन ही मन कहा, गुनाह तो लक्ष्मण जी का और क्रोध मुझ पर करते हैं। कहीं कहीं सीधेपन में भी बड़ा दोष है। टेढ़ा जानकर सब लोग किसी की भी वंदना करते हैं। टेढ़े चंद्रमा को राहु कभी नहीं ग्रसता है। राम कहो रिस तजिय मुनि सा, कर कुठार आगे या सीसा। जहिर सजाई करिय सोय स्वामी, मोहि जानिए आपन अनुराग अनुगामी। श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे मुनीश्वर क्रोध छोड़िए, आपके हाथ में कुठार है और मेरा ये सिर आगे है। जिस प्रकार आपका क्रोध जाए हे स्वामी वही कीजिए, मुझे अपना अनुचर जानिए। प्रभु सेवक समरु कस, तजहो बेप्रवर रोष। बेसु बिलो के कह से कछो, बालक हो नहीं दोष। स्वामी और सेवक में युद्ध कैसा, हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, क्रोध का त्याग कीजिए। आपका वेश देखकर ही बालक ने कुछ कह डाला था, वास्तव में उसका भी कोई दोष नहीं है। देखे कुठार बान धनुधारी, बैलरि कहीं ऋषि बेरु बेचारे। नाम जाने पै तुम्हें न चीना, वंश सुभाय उतर तह दीना। आपको कुठार बाण और धनुष धारण किए देखकर और वीर समझकर बालक को क्रोध आ गया। वो आपका नाम तो जानता था, पर उसने आपको पहचाना नहीं। अपने वंश के स्वभाव के अनुसार उसने उत्तर दिया, जो तुम यो तो मुनि के नाये। पदरज सिर सिसु धरत गोसाई, क्षमो चूक यन जानत केरी। चाहिए वे प्रवर कृपा गनेरी। यदि आप मुनि की तरह आते हैं तो हे स्वामी, बालक आपके चरणों की धूल सिर पर रखता। अनजाने भी की भूल को क्षमा कर दीजिए। ब्राह्मणों के हृदय में बहुत अधिक दया होनी चाहिए। हमें तुम्हें सर भर कसिह नाता, कहो न कहा चरण कहा माता। राम मात्र रघुनाम हमारा, परसु सहित बड़ नाम तुहारा। हे नाथ, हमारी और आपकी बराबरी कैसी कहिए ना। कहाँ चरण और कहाँ मस्तक, कहाँ मेरा राम मात्र छोटा सा नाम और कहाँ आपका परशुराम परशु सहित बड़ा नाम। देव एक गुण धनुष हमारे, 9 गुण परम पुनीत हमारे। सब प्रकार तुम सनहारे, क्षमो बेप्र अपराध हमारे। हे देव, हमारे तो एक ही गुण धनुष है और आपके परम पवित्र सम दम तप सोच क्षमा सरलता ज्ञान विज्ञान और आस्तिकता, ये 9 गुण हैं। हम तो सब प्रकार से आपसे हारे हैं। हे विप्र, हमारे अपराधों को क्षमा कीजिए। बार बार मुनि विप्र वर कहा, राम सन राम बोले। भृगुपति सरु सहसि, तहो बांधु समबाम। श्री रामचंद्र जी ने परशुराम जी को बार बार मुनि और विप्रवर कहा। तब भृगुपति कुपित होकर बोले, तू भी अपने भाई के समान ही टेढ़ा है।
निपटहि दुज कर जानिय मोहि। मैं जस बेप्र सुनामहु तो ही चाप श्रुवासर आहुति जानू। कोप मोर अति घोर कृसानु। तू मुझे निरा ब्राह्मण ही समझता है, मैं जैसा विप्र हूँ तुझे सुनाता हूँ। धनुष को श्रुआ, बाण को आहुति और मेरे क्रोध को अत्यंत भयंकर अग्नि जानिए। समिधि सहन चतुरंग सुआये, महामहीप भय पशुआये। मैं यही परस काट बल दीने, समर जाग्य जब कोटिन कीने। चतुरंगिनी सेना सुंदर समिधाएं यज्ञ में जलाई जाने वाली लकड़ियां हैं। बड़े बड़े राजा उसमें आकर बलि के पशु हुए हैं, जिनको मैंने इसी फरसे से काटकर बलि दिया है। ऐसे करोड़ों जप युक्त रण यज्ञ मैंने किए हैं। अर्थात जैसे मंत्रोच्चारण पूर्वक स्वाहा शब्द के साथ आहुति दी जाती है, उसी प्रकार मैंने पुकार पुकार कर राजाओं की बलि दी है। मोरे प्रभाव विदित नहीं तोरे, बोलस निधर विप्र के भोरे। भंजहु चाप दाप बड़ बाड़ा, अहिमति मनहु जीत जन गाढ़ा। मेरे स्वभाव तुझे मालूम नहीं है, इसी से तू ब्राह्मण के धोखे मेरा निरादर करके बोल रहा है। धनुष तोड़ डाला, इसमें तेरा घमंड बहुत बढ़ गया है। ऐसा अहंकार है मानो संसार को जीत कर खड़ा है। राम कहा मन कहो बेचारे, ऋषयत बड़े लघु चोक हमारे। छुअत है टूट पिनाक पुराना, मैं के तु करऊ अभिमाना। श्री रामचंद्र जी ने कहा कि हे मुनि, आपका क्रोध बहुत बड़ा है और मेरी भूल बहुत छोटी है। मोरा पुराना धनुष था, छूते ही टूट गया, मैं किस कारण अभिमान करूं। जो हम निंद रहे बेप्रबदे, सत्य सुनो भृगुनाथ। तो अस को जग सुभट जहे, भय बस ना वही मात। हे भृगुनाथ, यदि हम सचमुच ब्राह्मण कहकर निरादर करते हैं तो ये सत्य सुनिए। फिर संसार में ऐसा कौन योद्धा है जिसे हम डर के मारे मस्तक नवाएं। देव धनुज भूपति बटनाना, समबल अधिक हो बलवाना। जौरन मही पचारे को, वो लड़ाई सुखे न काल किन हो। देवता दैत्य राजा या और बहुत से योद्धा हैं जो चाहे बल में हमारे बराबर हों, चाहे अधिक बलवान हो। यदि रण में हमें कोई भी ललकारे तो हम उससे सुखपूर्वक लड़ेंगे, चाहे काल ही क्यों न हो। क्षत्रिय तनुधर समर सकाना, कुल कलंक तह पावर आना। कहो स्वभाव न कुल है प्रशंसी, कालहु डरहिन रन रघुवंशी। क्षत्रिय का शरीर धरकर जो युद्ध में डर गया, उस नीच ने अपने कुल पर कलंक लगा दिया। मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, कुल की प्रशंसा करके नहीं, कि रघुवंशी रण में काल से भी नहीं डरते हैं। बेप्रवंशक असि प्रभुताये, अभय होय जो तुम्हें डराये। सुनि मृदु गोड़ बचन रघुपत के, उगरे पटल परशुधर मति के। ब्राह्मण वंश की ऐसा ही प्रभुता है कि जो आपसे डरता है वो सबसे निर्भय हो जाता है, अथवा जो भय रहित होता है वो भी आपसे डरता है। श्री रघुनाथ जी के कोमल और रहस्यपूर्ण वचन सुनकर परशुराम जी की बुद्धि के पर्दे खुल गए। राम रमापति कर धन ले हो, कहीं चहु मिटे मोर संदेहु। देत चापु या पोहि चली गय वो, परशुराम मन विस्मय भयउ। परशुराम जी ने कहा कि हे राम, हे लक्ष्मीपति, धनुष को हाथ में अथवा लक्ष्मीपति विष्णु का धनुष लीजिए और इसे खींचिए, इससे मेरा संदेह मिट जाए। परशुराम जी ने धनुष देने लगे। परशुराम जी श्री रामचंद्र जी को धनुष देने लगे, तब वो आप ही चला गया। वो तब परशुराम जी के मन में बड़ा आश्चर्य हुआ। जाना राम प्रभाव तब पुलक प्रफुल्लित गात, जोर पानी बोले वचन हृदय न प्रेम यमात। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। तब उन्होंने श्री राम जी का प्रभाव जाना, उनका शरीर पुलकित और प्रफुल्लित हो गया। वे हाथ जोड़कर बोले, प्रेम उनके हृदय में समाता न था। जय रघुवंश बनज बन भानु, गहन धनुज कुल दहन कृसानु। जय सुरभि प्रधेनु हितकारी, जय मद मोह क्रो कोह भ्रमहारी। हे रघुकुल रूपी कमल
कमल वन के सूर्य, हे राक्षसों के कुल रूपी घने जंगल को जलाने वाली अग्नि, आपकी जय हो। हे देवता ब्राह्मण और गौ का हित करने वाले, आपकी जय हो। हे मद मोह क्रोध और भ्रम हरने वाले, आपकी जय हो। विनयशील करुणा गुण सागर, जयति बचन रचनायति नागर, सेवक सुखद सुभग सभयंगा, जय शरीर छवि कोटि अनंगा। हे विनयशील, कृपा आदि गुणों के समुद्र और वचनों की रचना में अत्यंत चतुर, आपकी जय हो। हे सेवकों को सुख देने वाले, सब अंगों से सुंदर और शरीर के करोड़ों कामदेवों की छवि धारण करने वाले, आपकी जय हो। करौ काहा मुख एक प्रशंसा, जय महेश मन मानस हंसा, अनुचित बहुत कहो या ज्ञाता, क्षमो क्षमा मंदिर दो भ्राता। मैं एक मुख से आपकी क्या प्रशंसा करूं। हे महादेव जी के मन रूपी मानसरोवर के हंस, आपकी जय हो। मैंने अनजान में आपको बहुत से अनुचित वचन कहे। हे क्षमा के मंदिर दोनों भाई, मुझे क्षमा कीजिए। कही जय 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 रघुकुल के तो, भृगुपति गए बनहि तप हे तो, अपभय कुटिल महीप डेराने, जहाँ तहाँ कायर गवहि पराने। हे रघुकुल के पताका स्वरूप श्री रामचंद्र जी, आपकी जय हो जय हो जय हो। ऐसा कहकर परशुराम जी तप के लिए वन को चले गए। दुष्ट राजा लोग बिना ही कारण के डर से श्री रामचंद्र जी से तो परशुराम जी भी हार गए। हमने इनका अपमान किया था, अब कहीं से इनका बदला न लें, इस व्यर्थ से डर गए। हे कायर, वे कायर चुपके से जहाँ तहाँ भाग गए। देवन दीनी दुंदुबे, प्रभु पर बरसें फूल, हर से पुर नर नारी सब, मिटे मोहमय सोल, सियावर रामचंद्र की जय। देवताओं ने नगाड़े बजाए, वे प्रभु के ऊपर फूल बरसाने लगे। जनकपुर के स्त्री पुरुष सब हर्षित हो गए, उनका मोहमय शूल मिट गया। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय।